दोस्तों देखिए, ये है नोवा कंपनी का फोल्डेबल हेयर ड्रायर। ये हेयर ड्रायर जो है 1000 वाट का है। इसमें क्या प्रॉब्लम है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले आप इस हेयर ड्रायर को अच्छी तरह से देख लीजिए। किस तरह से, देखिए यहाँ पर इस तरह से मोड़ेंगे तो ये फोल्ड हो जाता है, इसलिए इसे फोल्डेबल कहा जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। देखिए, इसमें जो सारा फंक्शन है, यानी कि ये हीट भी होता है, इसमें हवा भी देता है, यानी कि एक नया हेयर ड्रायर जो आप खरीदते हैं इस तरह का, उसमें जो फंक्शन सारा काम करता है वो सारा काम इसमें कर रहा है। उसमें किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम इसमें ये है कि ये जब इसे ऑन करते हैं तो ये बहुत तेज़ आवाज़ करता है। इतना तेज आवाज़ करता है कि कान में आपको दर्द हो जाएगा, इस तरह का आवाज़ करता है। इसमें एक सीटी जैसा भी आवाज़ आता है। तो मैं इसके स्विच को ऑन करके आपको दिखाता हूं तो आपको समझ में आएगा। इतने तेज आवाज़ के साथ अगर आप इस हेयर ड्रायर को अपने बालों के लिए इस्तेमाल करेंगे तो आपका क्या हाल होगा। ये इतना तेज आवाज़ करता है कि लगेगा कि आपका कान का पर्दा ही फट जाएगा, तो आप इसे इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए इसे रिपेयर करना होगा। तो इसे रिपेयर किस तरह से किया जाता है वो अब मैं आपको बताता हूँ। अब आप देखिए, इसमें दो स्क्रू है। एक स्क्रू यहाँ पर है और दूसरा स्क्रू यहाँ पर है। इन दोनों स्क्रू को खोलना होगा तभी ये खुलेगा। तो इन दोनों स्क्रू को मैं खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने दोनों स्क्रू खोल दिए हैं। अब आपको क्या करना है, इस तरह से इसे उठाना है तो ये खुल जाएगा। सावधानी पूर्वक धीरे धीरे खोलना है, हड़बड़ में नहीं खोलना है। हड़बड़ में खोलेंगे तो सारा कुछ गड़बड़ हो जाएगा। इस तरह से आपको धीरे धीरे आराम से खोलना है, जोर ज़बरदस्ती नहीं करना है, प्यार से खोलना है तो ये इस तरह से खुल जाएगा। तो इसी तरह से इसे खोल लेना है। देखिए, आराम से सावधानी पूर्वक खोलना है। देखिए, ये खुल गया। अब इसके पीछे वाला भाग को खोलना है तो इसे इस तरह से आराम से, देखिए ये खुल गया पूरा। ये पूरा का पूरा देखिए इस तरह से खुल जाता है। अब इसमें देखिए मैं आपको दिखाता हूं। अब आप यहां पर देखिए एक मोटर लगा हुआ है। इस मोटर का जो आगे वाला भाग है ना, देखिए इधर है, इसमें पंखी लगा हुआ आगे वाला भाग में। तो यहाँ पर देखिए गैप है, यहाँ पर एक गैप है। तो इसी में क्या करना है, स्क्रू ड्राइवर इसके अंदर डालकर इस पंखी को निकालना है, यानी कि इस पंखी को खोलना है। सावधानी पूर्वक आप धीरे धीरे स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस तरह से उठाएंगे ना तो ये पंखी उठ जाएगा। आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। इस तरह से उठाना है, ऊपर की तरफ आपको इसमें डालना है, ऊपर की तरफ उठाना है। इस तरह से उठाएंगे ना, धीरे धीरे आराम से उठाना है तो ये जो पंखी है ना ये निकल जाएगा। यही पंखी है जो आपके बालों में हवा देता है, ठीक है। तो ये इस तरह से धीरे धीरे उठाएंगे, थोड़ा सा दिक्कत होगा लेकिन ये निकल जाएगा। देखिए निकल गया। इसी तरह से आपको ये वाला पंखी को निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पर आपको कुछ जंक टाइप का दिख रहा है। देखिए, लग रहा है कि यहाँ पर जंक लगा हुआ है, गंदगी है, जो भी है यहाँ पर आप समझ लीजिए कि गंदगी लगा हुआ है। तो इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। वैसे तो यहाँ पर जंक लगा हुआ है, तो यही प्रॉब्लम यहाँ पर हो रहा है कि इसमें जंक लगा हुआ है। तो इसे अच्छी तरह से पहले आप साफ़ कर लीजिएगा। उसके बाद इसमें क्या करना है, इसमें तेल डालना है। इस जगह पर आपको तेल डाल देना है। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ मैं कौन सा तेल इसमें डालता हूँ। तो देखिए, ये है मेरे पास सिलाई मशीन का तेल है। देखिए मशीन ऑयल लिखा हुआ है, तो ये सिलाई मशीन का तेल है। इसी तेल को इसमें डालना है। तो ज़्यादा नहीं डालना है, कुछ बूंद डालना है। देखिए,
यहाँ पर आपको इस तरह से तेल डाल देना है। अगर आपके पास पेट्रोल या थिनर हो तो पहले आप उससे 1-2 बूंद डाल दें, उसके बाद इस तेल को डालें तो और भी बेटर रहेगा, ठीक है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस तेल को भी डाल देंगे तो काम हो जाएगा। मैं तो अभी इसी को ही डाल रहा हूँ तो मेरा काम हो जाएगा। तो देखिए मैं इसे इसमें डाल दिया तेल को, और मैं देखता हूँ डाल करके इसमें। देखिए मैं डाल रहा हूँ और इसे इस तरह से घुमाते रहना है थोड़ा सा डालकर, तो इसके अंदर तेल थोड़ा चला जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, इसमें एक बार लाइन दे देता हूँ। लाइन दे करके इस मोटर को घुमा लेता हूँ, ठीक है। देखिए मैं इसमें लाइन दे रहा हूँ। आपने सुना कि ये मोटर अब पहले सा आवाज़ नहीं कर रहा है, तो इसका हीटिंग कॉइल गर्म हो चुका है। तो मैं नीचे में कपड़ा रख लेता हूँ पहले, यहाँ पर इसके ऊपर इसे रख देता हूँ। अब क्या करना है, अब एक काम कीजिए, इसमें 1-2 बूंद तेल और इस पर डाल दीजिए। 1 बूंद भी डाल देंगे तो आपका काम हो जाएगा। ऐसे तो काम हो ही चुका है, लेकिन 1 बूंद डाल दीजिए तेल, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये अभी लाइन दिए थे तो ये मोटर घुमा था, इसलिए 1 बूंद डाल दीजिए तेल। तो इस तरह से आपका काम हो जाएगा। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, अब आपको मैं फिर से इसमें लाइन देकर दिखाता हूँ। आपको इस बात का ख्याल रखना है कि यहाँ पर जो ये हीटिंग एलिमेंट है, ये भी लाइन देने पर गर्म होता है। मोटर भी घूमता है और हीटिंग एलिमेंट भी गर्म होता है। तो जब ये मोटर घूमेगा तो साथ में हीटिंग एलिमेंट भी गर्म होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो एक्स्ट्रा तेल है इसे अच्छी तरह से पोंछ लेता हूँ। ये एक्स्ट्रा तेल को अच्छी तरह से पोंछ लेना है। इसे पोंछने के बाद मैं इसे पूरी तरह से फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसमें अब किस तरह का साउंड है। देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से फिट कर दिए हैं। अब इसमें लाइन देना होगा, तो मैं अभी वर्कशॉप पर हूँ तो यहाँ पर मैं इसे लाइन नहीं दूंगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी गाड़ियाँ चलती रहती है जिससे आपको इसका आवाज़ सही से सुनाई नहीं देगा। तो मैं इसे अपने घर ले जाता हूँ। घर ले जाने के बाद आपको वहीं पर इसमें लाइन देकर आपको दिखाऊंगा, ठीक है। देखिए मैं अपने घर पे आ चुका हूँ, तो अब मैं इसमें लाइन दूंगा तो आपको ये पता चल जाएगा कि पहले जो इसमें आवाज़ था वो किस प्रकार का आवाज़ था, अब इसमें जो आवाज़ है उसमें क्या बदलाव आया है। तो मैं इसमें लाइन देता हूँ। तो आपने सुना आवाज़ में कितना बदलाव आया है। जो इसका ओरिजिनल आवाज़ होता है वही आवाज़ अब इससे निकल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने हेयर ड्रायर को बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।